क्या आप भी अपने पीसी या लैपटॉप के अंदर पेन ड्राइव कनेक्ट और डिस्कनेक्ट करने की साउंड को कुछ इस तरह चेंज करना चाहते हैं? तो उसके लिए आपको सिंपली कोई भी फनी ऑडियो को डाउनलोड कर लेना है और डाउनलोड करने के बाद आपको सिंपली जाना है कंट्रोल पैनल के अंदर। कंट्रोल पैनल के अंदर जाने के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है साउंड सर्च करने के बाद ये वाला ऑप्शन जो आपको दिखाई दे रहा है इसके ऊपर डबल क्लिक करना है। इसके बाद साउंड्स के अंदर जाने के बाद आपको यहाँ पे डिवाइस कनेक्ट और डिवाइस डिसकनेक्ट का ऑप्शन दिखाई देगा। यहाँ पे आप ब्राउज करके उस ऑडियो को सिलेक्ट कर सकते हैं जिसे आप कनेक्ट करना चाहते हैं, और यहाँ पे आप जिसे डिसकनेक्ट करते समय जिस ऑडियो को यूज़ लेना चाहते हैं उसे यूज़ ले सकते हैं। उसके बाद सिंपल अप्लाई और ओके पर क्लिक कर देना है और आपका काम हो गया। ऐसे ही आप मज़ेदार ट्रिक्स के लिए फॉलो करें।